हाय वर्स, वेलकम टू माय चैनल। आज मैं आपको वॉशिंग मशीन के सर्किट के बारे में बताने जा रहा हूँ कि हम वॉशिंग मशीन की वायरिंग कैसे करते हैं और इसमें जो टाइमर होता है उसको हम कैसे कनेक्ट करते हैं मोटर के साथ। ये तमाम चीज़ों के बारे में बताऊँगा आपको। इस डायग्राम में आप देख सकते हैं हमारे पास एक 2 वे स्विच है, जबकि आप देख सकते हैं हमारे पास 6 वायर टाइमर है और एक बज़र है, एक इंडिकेशन लैंप है और एक मोटर और एक कैपेसिटर। तो ये तमाम चीज़ें होती हैं जो कि हमारी वॉशिंग मशीन के अंदर होती हैं। इनको कैसे एक दूसरे के साथ कनेक्ट किया जाता है और ये कैसे काम करती है, इस वीडियो में आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले आपको इंडिविजुअली जो हमारी चीज़ें उनके बारे में बताऊंगा। 2 वे स्विच में क्या होता है, हमारे पास 2 ऑप्शन होते हैं। हम 1 वे साइड भी सिलेक्ट कर सकते हैं, 2 वे यानी कि इसकी रोटेशन है। अगर हम चाहते हैं कि हमारी जो वॉशिंग मशीन का जो डायल है वो जो है एक रोटेशन में यानी कि क्लॉकवाइज सिर्फ रोटेट करे, तो हम उसकी सिलेक्शन 1 वे पे करते हैं। अगर हम चाहते हैं कि वो दोनों तरफ रोटेट करे यानी कि हमारी जो हैवी वॉश के लिए यूज़ किया जाता है, तो उसके लिए हम 2 वे पे क्लिक करेंगे। तो हमारी जो मोटर है क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉक दोनों डायरेक्शन में रोटेट करेगी। जबकि उसके बाद आप देख सकते हैं टाइमर जो है इस काम को हमारे अमल दरामद कराता है, यानी कि जो हम रोटेशन चाहते हैं दोनों साइडों की, वो हम टाइमर की मदद से हासिल करते हैं। और जब हमारा 15 मिनट का टाइमर है अगर ये, तो 15 मिनट के बाद हमारा टाइमर ऑफ हो जाता है और हमारी बज़र जो है वो बजने लग जाती है, जिससे हमें ये इस चीज़ का मैसेज मिलता है कि हमारी वॉशिंग मशीन स्टॉप हो गई, हमारा टाइमर कंप्लीट हो चुका है। और आपको इसकी वायरिंग के बारे में बताऊंगा। हम सबसे पहले क्या करते हैं, जो हम लोड होते हैं उनको न्यूट्रल डायरेक्ट दे देते हैं। इसमें आप जैसा कि देख सकते हैं हमारे पास 3 लोड हैं, एक मोटर है, एक इंडिकेशन लैंप है और एक बज़र है। ये 3 हमारे लोड हैं इस सर्किट में। तो हम क्या करते हैं, सबसे पहले हम इन तीनों लोड को न्यूट्रल डायरेक्टली दे देते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं ये न्यूट्रल लाइन हमारी आई है, मोटर के कॉमन पॉइंट पे दे दी है, जबकि बज़र के एक पॉइंट पे दे दी है, जबकि इंडिकेशन तीनों लोड को हमारे न्यूट्रल मिल चुकी है। ये तीनों लोड हमारे 220 वोल्टेज ऑपरेटेड हैं। अब हम इंडिकेशन लैंप को सबसे पहले सप्लाई देना चाहते हैं। जैसे हमारे मशीन में पावर आए तो हमें इंडिकेशन चाहिए कि इंडिकेशन लैंप ग्लो हो जाए और हमें पता लग जाए कि हमारी मशीन की पावर जो है वो ऑन हो गई है। तो हम सबसे पहले फेज़ जो है टाइमर के इस पॉइंट पर देते हैं और इसी से लूप कर कर हम इंडिकेशन लैंप पे दे देते हैं। तो सेम टाइम पे हमारी इंडिकेशन लैंप ऑन हो जाएगा। तो नॉर्मली हमारे क्या होते हैं, ये दोनों पॉइंट आपस में क्लोज़ होते हैं। इस क्लोज़ होने की सूरत में हमारे ये जो है ये पॉइंट से 2 वे स्विच जो है इसके कॉमन पॉइंट पर चले जाते हैं, यानी कि जिसको सिलेक्टर स्विच बोलते हैं। सिलेक्टर स्विच के कॉमन पॉइंट पर चले जाता है। यहाँ से हम चॉइस करते हैं कि हमने मोटर को किस एक रोटेशन में रोटेट कराना है या दोनों रोटेशन में रोटेट कराना है, डायरेक्शन में रोटेट कराना है। तो हम क्या करते हैं, सिलेक्टर स्विच की नॉब को 1 वे पे सिलेक्ट करते हैं। तो 1 वे पे सिलेक्ट करने पे क्या होता है कि हमारी जो फेस है ये 1 वे से होता हुआ हमारी जो है मोटर के साथ लगे हुए एक कैपेसिटर के एक पॉइंट से वहीं से लूप हुआ है रनिंग पे। सो हमारी जो मोटर है एक डायरेक्शन में रोटेट करने लग जाती है जब तक ये हमारा टाइमर ऑन होता है। जब टाइमर हमारा ऑफ होता है तो ये क्या होता है, हमारे ये जो नॉर्मली क्लोज कॉन्टैक्ट्स होते हैं ये नॉर्मली ओपन हो जाते हैं और ये दोनों नॉर्मली ओपन होते हैं जो कि नॉर्मली क्लोज हो जाते हैं और हमारी बज़र जो है रिंग करना शुरू कर देती है। तो हमें मालूम हो जाता है कि हमारा जो टाइमर है वो स्टॉप हो चुका है। तो दूसरी कंडीशन क्या है, जब इसको हम दोनों डायरेक्शन में रोटेट कराना चाहते हैं तो क्या होता है, हम सिलेक्टर स्विच को सेम वही प्रोसीजर है, ये दोनों नॉर्मली क्लोज होते हैं, यहाँ से हमारी सप्लाई इस कॉमन पॉइंट पे आ जाती है। हम नॉब को 2 वे पे सेलेक्ट करते हैं तो हमारी मोटर जो है दोनों डायरेक्शन में रोटेट करेगी। कैसे करेगी, आप देख सकते हैं यहाँ से हमारा फेस जो है सेंटर पॉइंट में जाएगा। ये दोनों तरफ स्ट्रिप्स होती हैं जो कि स्पेसिफिक टाइम के बाद कनेक्ट होती हैं। कभी ये वाली कनेक्ट होगी 1 मिनट के बाद, वो डिस्कनेक्ट होने के बाद ये कनेक्ट हो जाएगी। इसमें मैकेनिकली एक डायल्स होती हैं और सिस्टम होता है जिसके थ्रू ये काम होता है। तो हमारी मोटर जो है 1 मिनट के लिए क्लॉकवाइज घूमेगी, दूसरे मिनट में स्टॉप होने के बाद चंद सेकंड का गैप आएगा तो हमारी जो है एंटी क्लॉकवाइज रोटेट करेगी। तो इस तरह ये हमारा काम होता रहेगा। फेस जो है हमें यहाँ से मिलेगा, यहाँ पे टच होगी हमारी दोनों स्ट्रिप्स तो
हमारी मोटर जो है क्लॉकवाइज घूमेगी रनिंग वाइंडिंग पर, जबकि टाइम 1 मिनट टाइम पीरियड गुजरने के बाद थोड़ा डिले आएगा, उसके बाद ये दोनों कॉन्टैक्ट्स मिल जाएंगे तो हमारा फेज़ यहाँ से स्टार्टिंग वाइंडिंग के थ्रू मोटर की तरफ जाएगा, जिससे हमारी मोटर की जो रोटेशन है वो चेंज हो जाएगी। इस तरह हमारी मोटर जो है दोनों डायरेक्शन में रोटेट करती रहती है। और उसी तरह जब हमारा ये टाइमर जो है 15 मिनट का टाइमर कंप्लीट हो जाएगा तो क्या होगा, हमारे ये दोनों पॉइंट्स जो हैं नॉर्मली ओपन हो जाएंगे, जबकि ये दोनों क्लोज़ हो जाएंगे, जिससे ये मोटर जो है चलना बंद हो जाएगी और हमारी बज़र रिंगिंग स्टार्ट कर देगी। और जो हमारा जो टाइमर है वो कंप्लीट होने के बाद बज़र रिंग करना शुरू कर देगी और हमें मालूम हो जाएगा कि हमारा टाइमर स्टॉप हो चुका है, और जिससे टाइमर स्टॉप होने की सूरत में हमारी मोटर भी स्टॉप हो जाएगी। तो ये नहायत ही ईजी सा आसान सर्किट है। अगर आपको इससे रिलेटेड यानी कि मोटर्स की रोटेशन कैसे चेंज होती है इससे रिलेटेड कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया, आप उस पर क्लिक कर जान सकते हैं कि ये मोटर कैसे रोटेट करती है क्लॉक और एंटी क्लॉक वाइज। और अगर ये आपको डायग्राम अच्छी लगी हो, इन्फॉर्मेटिव लगी हो, तो आप दूसरों के साथ भी शेयर करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग, हैव अ गुड डे, बाय बाय।